जय जगन्नाथ बंधु मैंने देखो मुझे आज कौन करड़ा स्वीट कॉर्न सूपटा कर स्वीट कॉर्न सूपटा बहुत टेस्टी। चलतु ए रेसिपीटा करवा। बर्तमान शीत सीजन चलती पिलू बड़ पर्यटन समस्त सूप पीवाई बहुत पसंद। यहाँ पूरा भोजी भाया जो आम होटेल मानक सेमती मुझे सूपटा कर। चलतु रेसिपी करवा। देखो मुझे गोटे ग्राइंडर कप नहीं से मुझे स्वीट कॉर्न देदेली से टिके पानी देदेली आके भल फाइन पेस्ट मु बनईदेवी। देखो चुली उपरे मोटे कड़ाई नहीं कड़ाई मोर गरम हो गलानी से टिके मात्रा रे बटर दे दूची आ रसुण दीटा कोल मुझे छोट छोट करी पूरा काटी देची आउ टिके स्वीट कॉर्न मुझे देदेली। स्वीट कॉर्न आ रसुण बटर रे भाजी देवा। स्वीट कॉर्न आ रसुण बटर रे भाजिले बहुत बढ़िया गोटे स्मेल आसो बहुत बढ़िया लगे। आपण निश्चित भाव में स्वीट कॉर्न आ आमर रसुणटा बटर भाजुए भल भाव में गोटे 1 to 2 मिनट पर्यंत भाजी दौथे। देखो भाजीगला मुझे स्वीट कॉर्नटा बाटी सेटा को एथिरे दे दूची। तापरे मुझे पानी गोटे आधा लिटर देदेली। आपण पसंद अनुसार आपण केतिकी पानी कम अधिक देबे। पानीटा किंतु मु गरम करी दे दीची। आपण ठंडा पानी देले हबो किंतु मु गरम पानीटा दे दीची कारण शीघ्र आम सूपटा बनी जिवो। देखंदु मु किछि कैप्सिकम काटिछि दे दोची, किछि बीन काटिछि दे दोची, किछि गाजर काटिछि दे दोची। आगुर मु स्वीट कॉर्नटा दे दीची। तापरे आमे पानीटा पूरा बॉयल होला पर्यंत अपेक्षा करिबा। ए भितरे आमे लूण दे देबा। स्वीट कॉर्न सूप रे निश्चित भाव में आप चीनी दे दे स्वाद अनुसार मु लुणटा देची। चीनी गोटे आधा चामच दे देची मु। आमे आको भल भाव बॉयल होला पर्यंत अपेक्षा करिया। गोटे 2-3 मिनट बॉयल हो गला। देखंदु आर साइड रे पूरा फेण गुड़ाक बसी जाइछि। स्वीट कॉर्नटा बाटी देबा जो एपरी फेण बस जाइछि। फेण गुड़ाक आमे बेला साहाय्य बाहर कर देबा नहले फेण गुड़ाक रहिले आमर सूपटा भल लागिबनी। आपण फेण गुड़ाक निश्चित भाव बाहर कर दोथिबे। देखो फेण गुड़ाक बाहर कर सारा पर ही आमर सूपटा क्लियर पूरा होची। आपण जेते बिभूषुथबो साइड पटाडो फेण गुड़ाक बाहर कर दोथिबे। आपण जदि ए सूप रेसिपीटा भल लागिबो ताहाले मते लाइक करंतु सांग मानक भीतर टिके शेयर कर दियंतु। आपण निश्चित भाव कमेंट करिवे सूपटा करी पी साला परे केमिति लागिला ए रेसिपीटा। आपण एक्जाक्ट एमिति करंतु। कौन सी भोजी मानक जो होता कौन सी होटल मानक कौन सी जो रेस्टोरेंट मानक होता ताड़ू किसी कम लगे बहुत बढ़िया सूप लगे। आपड़ एक्जाक्ट एमती करूँ। कौन सी स्पेशल गेस्ट आसले करूँ। बर्तमान तो शीत दिन चलती सब बेले सूप पीले बहुत बढ़िया लगे। देखो मोर आउरी साइड रे केते गुडा फेण बसीगला मुझे बाहर कर दूची। आपण पूरा सफा करी फेण गुड़ा बाहर करुवे। मु ए स्टेज रे आरारोट पाउडर गोटे चामच नहीं पानी देकी घांटी दूसरी चामच से देदेवी। आपण विशेष किसी आरारोट पाउडर देवा आवश्यकता नहीं कारण आगुरी आम स्वीट कॉर्नटा बाटिकी देचे सेटा तो स्वीट कॉर्नटा एटा भी आरारोट पाउडरटा टिके मात्रा ही आम देवा गोटे चामच ही देवा। गोटे चामच दे सारा पर पुणी आपको 1 to 2 मिनट भल भाव में सिझे देवा। तापर एथरे मु गोलमरिच गुंड टिके दे देची। पियाज नाड़ मार्केट को बहुत परिमाण रे आसुची शीत दिन अच्छी मु एथिरे पियाजर से नाड़ गुड़ाक काटी देची दे दोची। आपण पाखे जदि नथिबो ताहले पियाज गोटे छोट छोट पीस करी काटिके एथिरे दे दियंतु। वर्तमान ए सूप आ गोटे 1 to 2 मिनट भल भाव आम सिझे देवा। ये खाइबा पूरा पूरी प्रस्तुत हो। आपण गरम गरम पियंतु एंजॉय करंतु घर लोक खुआंतु कौन सी गेस्ट आसले खुआंतु। देखो केते सुंदर भाव में आमर सूपटा हो गलानी पूरा भोजी स्टाइल पार्टी स्टाइल रही। मु एथिरे बटर गोटे चामच दे दूची। लास्ट रे बटरटा देले सूपटा आमर बहुत बढ़िया लागिबो। निश्चित भाव आपण लास्ट रे बटर टिके दौथिबे। वर्तमान ए सूप खाइबा पूरा पूरी रेडी। मु चुली को बंद कर दूची। आपण लास्ट पर्यंत मो वीडियो देखिथिबारु अशेष धन्यवाद। आपण जदि यूट्यूब रे देखुथिबे ताहाले बेल आइकन दबाई दियंतु सब्सक्राइब हो जिवो। आपण जदि फेसबुक रे देखुथिबे फॉलो चिपी दियंतु फॉलोइंग हो जो। धन्यवाद।